भाई मेरे दोस्त ना मुझे बोलते रहते हैं कि ना भाई तू एक सुपर बाइक ले ले, सुपर बाइक ले ले बढ़िया सी। भाई मैं उन्हें बस एक ही बात बोलता हूँ हमेशा कि भाई भगवान ने जो हमें दे रखा है ना वो कईयों के किस्मत में भी नहीं है, और कई बंदे उसे सपनों तक में देखते हैं भाई, सपनों तक में। ठीक है, तो भाई जो भगवान ने दे रखा है ना भाई उसी चीज में खुश रहो, ज्यादा की इच्छा में मत आओ, ज्यादा के चक्कर में एक बढ़िया चीज हाथ से निकल जाती है भाई। समझो भाई, समझो दिमाग लगा के। ठीक है, तो भाई मैं तो अपनी बाइक से बहुत प्यार करता हूँ। ठीक है, जो जो भाई अपनी बाइक से प्यार करता है कमेंट में बताओ।